मनी प्लांट को आप मिट्टी में भी उगा सकते हैं और पानी में भी उगा सकते हैं। पानी में मनी प्लांट उगाने के लिए आपको बहुत बड़े पॉट की जरूरत नहीं पड़ती है। छोटे से छोटे पॉट में भी आप मनी प्लांट को पानी में ग्रो कर सकते हैं। पानी आप आरओ का ले लें या आप जिस पानी को पीते हैं आप उसी का यूज करें। खारे पानी का यूज आप बिल्कुल ना करें और एक अच्छी सी कटिंग ले लें। कटिंग लगाने के एक हफ्ते में ही मनी प्लांट में जड़ें आ जाती हैं। हफ्ते में एक बार इस पानी को बदल के इसमें ताजा पानी भर लें। अगर हम इस पानी को नहीं बदलेंगे तो ये पौधा हमारा सड़ने गलने लग जाएगा और अच्छे से नहीं चलेगा। बहुत आसान तरीके से हम पानी में मनी प्लांट को ग्रो कर सकते हैं।